डाउन टू द लास्ट 4 टीम्स. इट्स अ 3v3 v1v1 सिचुएशन जहां सर्वाइव कर रहे हैं मैक्सकाश स्नाइपर्स के जायद एंड 3 लोग गन्स और 3 लोग साइड से. यहाँ पे गन्स और साइड्स के बीच में काफी इंटेंस फाइट देखने को मिल रहा है 3v3 का. एंड आई थिंक वहां पे वी सॉ वन ऑफ द प्लेयर्स फ्रॉम साइड्स गेटिंग एलिमिनेटेड कंप्लीटली, जो कि थे घोस्ट. 3v2 v1v1 मैं बोल रहा हूं ये किसी की तरफ भी जा सकता है. स्नाइपर्स भी एलिमिनेट होते हुए, GXR इसी के साथ साथ टॉप 3 पे मूव इन करते हुए. एंड मैक्सकाश को देखो आप कितने प्यार से गन्स के पीछे वो वेट कर रहा है. ही कैन, आई डोंट नो, ही कैन विन इट फॉर हिज टीम. कुछ भी हो सकता है केतन. हम लोगों ने तक हमेशा ही यही देखा है अरेबिया में, जिस टीम के कम प्लेयर बचते हैं वो टीम जीत जाती है. तो आपको पता है कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ. पोबिया के ऊपर पूरी टीम यहाँ पे गन्स की भाग रही है, बट फायदा यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मैक्सकैश को हो सकता है. देखते हैं गैलेक्सी रेसर्स क्या इस वाली फाइट को अपने लिए निकालेगी. साइड्स का स्क्वाड एलिमिनेट हो चुका है. गैलेक्सी रेसर्स अगेन कमिंग ऑन टॉप 2. यहाँ पे मैक्सकैश टेकिंग दैट चार्ज. सामने बचे हुए हमोडी, 2 प्लेयर है. 1 वर्सेस 2 की फाइट है. यहाँ पे जिगल करते हुए आगे जा रहे हैं. हमोडी हैव दैट जोन, बट यहाँ पे मैक्सकैश टेकिंग 1 डाउन. ही हैव 1 वर्सेस 1 फाइट अगेन. क्या मैक्सकैश गैलेक्सी रेसर्स को PMPL अरेबिया का पहला चिकन डिनर डरा सकते हैं कि नहीं? बट यस, द आंसर इज ओवर हियर इन फ्रंट ऑफ योर स्क्रीन. एक प्लेयर को उतार चुके हैं, बट यस, ही गेट्स अनदर वन. गैलेक्सी रेसर्स गेटिंग दैट विनर चिकन डिनर फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम ऑफ PMPL. That's a great finish. Coming up with the first amazing chicken dinner. मैक्सकाश के तरफ से आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस. इतने दिन बाद मैंने पबजी मोबाइल में इतना शानदार परफॉर्मेंस. एक सोलो प्लेयर केतन सर्वाइविंग व्हेन 11 टीम्स वर अलाइव. आउटस्टैंडिंग सर्वाइवल मतलब. और लास्ट में 1v3. आई मीन लाइक ये ग्लोरी हमें मैक्सकाश से छीनना नहीं चाहिए. अमेजिंग परफॉर्मेंस. सोलो मैन अपने टीम के लिए उनको चिकन डिनर दिलाते हुए, मच नीडेड चिकन डिनर, गेटिंग दोस 2 एडिशनल किल्स. ही डिड अ ग्रेट जॉब. एंड GXR फाइनली PMPL अरेबिया में एक चिकन डिनर लेते हुए ऑन द मोस्ट इंपॉर्टेंट गेम फॉर देम, दैट इज गोना बी गेम नंबर 1 ऑफ डे 3.